सीधा रख लो, सीधी रख लो। पढ़ना था उसमें पाइप डाल दिया था इलेक्ट्रिक। हमारी वीडियो वीडियो में देखिए। अरे भाई साहब जो काम रह जाएगा तो कल जाके बता देना, तो वो बात नहीं होगी। दाल फ्राई है क्या? हाँ? उसी में कट्टे में देखो बेल्ट। तीन बेल्ट तो लग रहा है, तीन बेल्ट इसमें तो बेल्ट निकाल ले। वो लग रहे तीन बेल्ट। तो भाई अपनों को ना चाहिए क्या फिर? ना अपनों को ना चाहिए फिर, अपनों को ना चाहिए आगे ना। नीचे कहाँ था? जहाँ प्लस्तर हो रहा।